मैं बेसिक प्राणिंग हीलिंग का सेशन अटेंड कर रहा था। इसी बीच मुझे जोर से खांसी आई और मेरा पहले ही दिन था। 3-4 कंटिन्यू में खांसी आ ही रही थी। मैं पानी भी पिया बट लगातार हो ही रहा था। तो फिर सर मुझे साइड में लेके गए, उन्होंने हीलिंग किया। तो मुझे विदिन आई मीन 1-2 मिनट के अंदर ही आराम हो गया। उसके बाद मुझे हुआ नहीं, ये इशू आया भी नहीं। तो मैं मतलब मुझे अच्छा लगा, बेनिफिट हुआ। तो मैं आपको बोलता हूँ कि आप लोग भी ज्वाइन करो ये सेशन।